जब कभी आपको सर्दी खांसी के साथ बुखार आई तो क्या करें? इसी तरह की सवालों की जवाब को जानने के लिए क्या करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ली। अगर आपको सर्दी खांसी के साथ बुखार आए तो मेडिकल दुकान पर जाकर ये दवाई ले लो। 1. पैरासीटामोल टैबलेट। 2. क्लाविम 625 टैबलेट। 3. सीटोजन टैबलेट। 4. डेक्सोना टैबलेट। 5. एसिलॉक 150 टैबलेट। लेकर अपनी घर पर रखें और सुबह समय एक टैबलेट खाएं। 2 दिन खाने से आप ठीक हो जाएंगे।